मुख्य गायक के चटान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह अवाज सुन्दर कमजोर कांपती हुई थी वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिश है या पैदल चल कर सीखने आने वाला दूर का कोई रिष्टेदार मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूँच मिलाता आया है प्राचीन काल से गायक जब अंत्रे की जटल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपनी ही संगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में तब संगतकार ही स्थाई को समाले रहता है जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बच्पन जब वो नौसीख्या था तारसब्तक में जब बैठने लगता है उसका गला प्रेणा साथ छोड़ती हुई उत्सहा अस्थ होता हुआ आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ तब ही मुख्य गायक को ढाडस बधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर कभी कभी वह यों ही दे देता है उसका साथ ये बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और ये कि फिर से गाया जा सकता है, गाया जा चुका राग और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को उचा ना उठानी की जो कोशिश है उसे विफलता नहीं, उसकी मनुश्यता समझा जाना चाहिए तो ये थी मंगलेश दबराल जी की कविता संगतकार